सांस, छोड़िए, लूज लूज। माय नेम इज़ स्वाति भाटिया, गांधीधाम से, कच्छ, गुजरात। मुझे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस का प्रॉब्लम था और S3 और S4 में काफ़ी प्रॉब्लम था। लास्ट 10 ईयर से मुझे काफ़ी दिक्कत थी। पोस्चर में भी काफ़ी रिलीफ हो गया है, पहले से काफ़ी बदलाव आया है। और जो मैं 15-10 मिनट भी बिल्कुल सीधे खड़े नहीं रह पाती थी, कल मैं आफ्टर 1 सिटिंग मैंने कल लिया था एक, उसके बाद मुझे काफ़ी रिलीफ है। एक ही सिटिंग में मुझे इतना फ़ायदा था, आज मेरा सेकंड सिटिंग है यहाँ पे। हाय फ्रेंड, दिस इज डॉक्टर मिनिमैक्सी। हमारे पेशेंट हैं, इनको वर्टिबल सबलक्शन से प्रॉब्लम है, तो हम उनको ट्रीटमेंट दे रहे हैं। लूज देखिए, डिकम्प्रेस करिए सर्वाइकल को, ये पकड़ लीजिए साइड में से। सीटी जंक्शन को मैनिपुलेट करेंगे। लूज रखिए, लूज रखिए। इसमें दिक्कत आ रही है ना। ओके, लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लूज, लंबी सांस, छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िए। पेन हुआ ऊपर का। हल्का सा पेन हुआ जी। बॉडी रिलैक्स अपनी एकदम ना। लूज लूज, छोड़िए। आप ले लीजिए ना, स्पेस लूज रखिए, बॉडी लूज रखनी है ना। लंबी सांस लीजिए, छोड़िए, लूज, टर्न कर लीजिए, थोड़ा साइड में आइए। टाइट पकड़िए, टाइट, छोड़िए, लूज लूज बॉडी, स्ट्रेट ले लीजिए ना, टाइट ऊपर से पकड़ लीजिए। हाँ, टाइट, थोड़ा पास में आ जाइए, पास में आ जाइए। लूज लूज, लूज रखिए, लूज। हाँ, बैठ जाइए। शोल्डर को मैनिपुलेट करेंगे। लूज लूज रखिए, ये दोनों जाम, कल वाला भी जाम था। लूज
सर्वाइकल में करेंगे ना, डिकम्प्रेस करेंगे थोड़ा सा करें। लूज रखिएगा, ठीक है, ठीक है, मेरा हाथ पे छोड़ दीजिएगा। हाँ ये बिल्कुल, ये लूज रखना, लूज बंद रखिएगा, ठीक है, लूज लूज। लूज छोड़ दीजिए, नेक मेरे ऊपर, हाथ लूज रखिए, लूज। बैठिए। हेलो, माय नेम इज़ स्वाति भाटिया। आप कहाँ से हैं आप? जी, मैं गांधीधाम से, कच्छ, गुजरात। हाँ क्या प्रॉब्लम थी आपकी? जी, मुझे सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस का प्रॉब्लम था और S3 और S4 में काफ़ी प्रॉब्लम था। लास्ट 10 ईयर से मुझे काफ़ी दिक्कत थी। अच्छा, तो आपके यहाँ सेकंड विजिट थी? जी हाँ। तो कैसा लगा आपको ट्रीटमेंट? मैं ऐसा कह सकती हूँ कि मेरे पोस्चर में भी काफ़ी रिलीफ हो गया है, पहले से काफ़ी बदलाव आया है। और जो मैं 15-10 मिनट भी बिल्कुल सीधे खड़े नहीं रह पाती थी, कल मैं आफ्टर 1 सिटिंग मैंने कल लिया था एक, उसके बाद मुझे काफ़ी रिलीफ है। मैं कंटिन्यू 45 मिनट्स एक ही पोजीशन में खड़ी रही, बट मुझे बिल्कुल पता भी नहीं चला, मुझे बिल्कुल पेन नहीं हुआ। एक ही सिटिंग में मुझे इतना फ़ायदा था। आज मेरा सेकंड सिटिंग है यहाँ पे। और जैसे आप कोई और आप दिखाना चाहें तो इस वीडियो के माध्यम में अपनी लैंग्वेज में गुजराती में बोल सकते हैं। હેલો ફ્રેન્ડ્સ, બધાને હું એમ જ કહીશ કે તમે સર્જરી ન કરાવતા કે કાંઈ પણ ટેબ્લેટ લીધા વગર આ તમે ટ્રીટમેન્ટ લ્યો એટલે તમે બધી રીતે સારું થઈ જશે ને બોડી બિલકુલ ફ્રી થઈ જશે તમારી. મોટીથી મોટી પ્રોબ્લેમ પણ હોય. હું લાસ્ટ 10 વર્ષથી બહુ હેરાન હતી, પણ અહીંયા આવ્યા પછી એમનેથી મેં દવા પણ બહુ કરી છે અને મેં ટેબ્લેટ્સ પણ બહુ બધી ટેબ્લેટ્સ ખાધી છે મેં, પણ મને આ જે એક સિટિંગમાં રિલીફ થયું છે ને એટલે મને ટેબ્લેટ્સમાંય નહોતું થયું. એટલે મારી એ જ કહેવાની છે કે ભાઈ આ ટ્રીટમેન્ટ તમે બિંદાસ લઈ શકો છો. તમને ખબર નહીં પડે કે 15 મિનિટમાં તમારી આખી બોડી એ તમને ડૉક્ટર ફ્રી કરી આપશે. થેન્ક યુ.